सो हेलो गाइस एंड वेलकम बैक माय टॉप चैनल मोबाइल हेल्प। पर आज के वीडियो में बात करने वाले हैं Vivo V40e के फ़ोन वॉल्यूम प्रॉब्लम को सोल्व कैसे करें। इस वीडियो में लाइक करके बताएंगे। हमारी वीडियो यूजफुल लगे तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। चैनल को भी सब्सक्राइब करना गाइस ना भूलें। सेटिंग को ओपन करना, ऊपर की तरफ थोड़ा आपको स्क्रॉल डाउन करना है। ऊपर की तरफ जो स्क्रॉल करोगे साउंड एंड वॉल्यूम का ऑप्शन देखने को मिलता है, इस पर आपको क्लिक करना। क्लिक करने के बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस होगा। ऊपर से नीचे वाला ध्यान दीजिए यहाँ ऑप्शन पे, यह ऑप्शन आपके फ़ोन में बंद होगा। जैसे ये बंद रहेगा तो यहाँ से अगर बंद करके वॉल्यूम बढ़ाओगे तो 100% बढ़ेगा। अगर जैसे को इसको अगर ऑन करके वॉल्यूम बढ़ाते हो तो 150% बढ़ेगा। यहाँ पे फिलहाल मैं आपको दिखा देता हूँ, देख सकते हैं। इसके बाद ऊपर से 4 प्रकार का वॉल्यूम देखने को मिलता है। यहाँ पे जो भी वॉल्यूम कम है यहाँ से भी बढ़ा सकते हो। इसी तरह से सेटिंग कर पाओगे। अगर हमारी वीडियो यूजफुल लगे तो लाइक कीजिए।